भाइयों और बहनों, आज हम बनाने वाले हैं ऐसी चीज जो ठंडी शाम और चाय की जान बन जाए। मूंगफली की पकौड़ी, यानी मूंगफली का क्रंच और बेसन का पंच। अब सबसे पहले ले रहे हैं बेसन। ये वही है जो हर बर्तन में ज्यादा गिरता है और प्लेट में कम। थोड़े चटपटे मसाले डाल दो, क्योंकि बिना प्याज से बेसन भी नहीं फूलता। बैटर में मूंगफली डालो। जिसने कहा मुझे भी बेसन में डुबा दो, आज मैं पकौड़ी बनना चाहती हूँ। अरे भाई, मूंगफली भी आज शाही ट्रीटमेंट ले रही है। तेल गर्म हो चुका है और अब मूंगफली तैयार है डुबकी लगाने के लिए। जैसे तेल में गिरेगी आवाज आएगी चट चट चट, बस समझ जाओ अब स्वाद का त्योहार शुरू हो चुका है। तो भाई, चाय गरम कर लो, मूंगफली पकौड़ी उठा लो और बैठ जाओ मजे में, क्योंकि सर्दियों का असली मजा तो ऐसे ही आता है। इतनी करारी की आवाज भी कड़क बोले।